So we are continuing our ongoing topic, molecular basis of inheritance. So far we have studied in molecular basis of inheritance about the structure of DNA, then we have studied about the search of genetic material. Then before the search of genetic material, we have studied about the packaging of the genetic material, how the DNA is packed inside the nucleus, the process of packaging involving histone and non-histone chromosomal proteins. Now we will see the RNA world, because we have already studied about the DNA, discovery of the DNA. Now we start with the RNA world, different types of RNA and their structure. So RNA, it stands for ribose nucleic acid. As compared to DNA, it possesses ribose type of pentose sugar, so that's why it is the ribose nucleic acid. We have seen the difference in ribose type of sugar and deoxyribose type of sugar in the topic of nucleic acid or nucleotides. Jahan humne nucleotides ko study kiya hai, wahan pe dekha tha humne. So RNA jo hai, it is it was the first genetic material, it is thought by some scientist. और RNA जो है अभी भी genetic material होता है कुछ viruses के अंदर. Those viruses, they are mainly the plant viruses and they are commonly referred as retrovirus. So retroviruses जो है वो RNA containing genome रखते हैं, genetic material रखते हैं. और during the course of evolution, it was thought that different processes such as metabolism, translation, splicing process, these are evolved around the RNA. We have also seen a topic in which we compared the RNA and DNA, and after comparison we decided which can be the best genetic material. So there are many features associated with the DNA which qualify the DNA as the best selected genetic material. So here we will see the structure and types, उसके अलग अलग types और along with उसके structure हमको यहाँ RNA को study करना है. तो based on function, हम लोग RNA को जो है दो type में classify करते हैं based on function. एक जो होगा वो होगा अपना genetic RNA. So genetic RNA जो होता है ये viruses के अंदर देखने को मिलता है. जेनेटिक आरएनए, इसके एग्जांपल में हम लोग ले सकते हैं प्लांट वायरसेस, फ्यू वायरसेस लाइक इवन एनिमल वायरस के अंदर, एचआईवी के अंदर भी जो है वो जेनेटिक मटेरियल आरएनए होता है, और टीएमवी है. तो इस तरह से कुछ वायरसेस के अंदर जेनेटिक मटेरियल जो होता है वो आरएनए होता है. हमको यहाँ पे जेनेटिक आरएनए के बारे में स्टडी नहीं करना है. वी आर मोर कंसर्न विद द स्टडी ऑफ नॉन जेनेटिक RNA. Non-genetic RNA. Non-genetic RNA जो होता है, it is involved in protein synthesis. Protein synthesis में जो है involved होता है non-genetic RNA. तो इसमें अलग अलग function के basis पर, अलग अलग जगह पर protein synthesis के process में involvement के basis पर हम लोग non-genetic RNA को तीन टाइप में क्लासिफाई करते हैं. इसमें आ जाता है पहले मैसेंजर आरएनए, शॉर्ट में इसको हम लोग लिखते हैं एमआरएनए. सो मैसेंजर आरएनए जो है ये क्या होता है, इट इज अ लीनियर स्ट्रक्चर एंड इट इज सिंथेसाइज्ड फ्रॉम डीएनए बाय द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन. देखो जितने भी आरएनए हैं, चाहे वो मैसेंजर आरएनए हो, राइबोसोमल आरएनए हो या ट्रांसफर आरएनए हो, ऑल दीज आरएनएस दे आर सिंथेसाइज्ड फ्रॉम द डीएनए. ये सभी जो है वो डीएनए से सिंथेसाइज होते हैं.
और इनका जो सिंथेसिस प्रोसेस है दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज द ट्रांसक्रिप्शन. तो इसमें जो मैसेंजर आरएनए है, द मैसेंजर आरएनए कैरीज द मैसेज फॉर प्रोटीन सिंथेसिस फ्रॉम डीएनए टू राइबोसोम. राइबोसोम के ऊपर प्रोटीन सिंथेसिस होती है क्योंकि राइबोसोम में फिर वहां पर जो पूरा प्रोसेस होता है प्रोटीन सिंथेसिस का हमको पढ़ना है आगे टॉपिक में. तो मैसेंजर आरएनए जो होता है इट इज अ लीनियर स्ट्रक्चर. इसके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स मैं यहां लिखता हूं. लीनियर स्ट्रक्चर होता है, विदाउट एनी फोल्ड होता है. टोटल आरएनए का यानी सेल में जितने भी टोटल आरएनए है उसका 3-5% होता है. सो इट इज 3-5% ऑफ टोटल आरएनए. मॉलिक्यूलर वेट जो होता है इसका वो होता है अबाउट 5 लाख डाल्टन यूनिट. तो 5 लाख डाल्टन यूनिट है इसका मॉलिक्यूलर वेट. नाउ अब इसमें एक टिपिकल एमआरएनए का स्ट्रक्चर हम लोग जो है देखते हैं. सो एज इट इज रिटन हियर इट इज लीनियर विदाउट एनी फोल्ड. तो ऐसे एक सिंगल लाइन लाइफ होती है. एक तरफ जो है हमको 5 प्राइम कार्बन जो है वो फ्री मिलता है और अपोजिट एंड पर हमको मिलता है 3 प्राइम कार्बन फ्री. तो ऐसे इसकी जो है वो पोलैरिटी भी होती है 5-3- या 5 प्राइम 3 प्राइम पोलैरिटी है. नाउ इसके ऊपर जो न्यूक्लियोटाइड का ग्रुप होता है इसके ऊपर यहां पर तो ऐसे न्यूक्लियोटाइड का पूरा जो ग्रुप होता है दिस कंप्लीट ग्रुप ऑफ न्यूक्लियोटाइड. ये कंप्लीट ग्रुप न्यूक्लियोटाइड का ये डेवलप होता है डीएनए से. एंड दिस ग्रुप ऑफ न्यूक्लियोटाइड इट इज नथिंग बट इट इज अ कोडेड मैसेज फॉर प्रोटीन सिंथेसिस. इसको बोला जाता है जेनेटिक कोड. जेनेटिक कोड और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द क्रिप्टोग्राम. तो जेनेटिक कोड जो होता है टिपिकली अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जो फर्स्ट ये जो जेनेटिक कोड होता है ये ट्रिपलेट्स के फॉर्म में होता है. मतलब 3-3 नाइट्रोजन बेसेस के ग्रुप के फॉर्म में होता है ट्रिपलेट्स के फॉर्म में. एंड ईच ट्रिपलेट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर स्पेसिफाइंग अ पर्टिकुलर अमाइनो एसिड ड्यूरिंग प्रोटीन सिंथेसिस. तो यहाँ जो पहला ट्रिपलेट है टिपिकली ये वाला तो ये फर्स्ट ट्रिपलेट जो है मैं इसको लिख देता हूँ क्योंकि फॉर मोस्ट ऑफ द केसेस दिस फर्स्ट ट्रिपलेट इज फिक्स्ड एंड इट इज कॉल्ड AUG. तो ये जो 3-3 के ग्रुप है ये 3-3 के ग्रुप को हम लोग बोलते हैं ट्रिपलेट कोडॉन. इट इज कॉल्ड एज ट्रिपलेट कोडॉन. तो यहां पर ये जो ट्रिपलेट कोडॉन है ये ट्रिपलेट कोडॉन इसको ये स्टार्ट प्रेजेंट है तो इसके लिए इसको बोलते हैं स्टार्ट कोडॉन. एंड इट कोड्स फॉर अमाइनो एसिड मिथियोनिन. सो मिथियोनिन नाम के अमाइनो एसिड को कोड करता है फॉर यूकेरियोट. एंड फॉर प्रोकेरियोट इट कोड्स फॉर एन-फॉर्मिल मिथियोनिन. तो ये AUG स्टार्ट कोडॉन है और मिडल में यहां पर बीच में फिर रेंडमली कोई भी कोडॉन हो सकते हैं ट्रिपलेट्स के फॉर्म में प्रेजेंट रहते हैं. हम लोग जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये मैच्योर मैसेंजर आरएनए का स्ट्रक्चर है. तो पूरा प्रोसेसिंग होने के बाद जो आरएनए है वो इस तरह से रहता है. बीच में जो है वो रेंडमली कोई भी कोड आ सकते हैं ट्रिपलेट के हिसाब से अकॉर्डिंग टू ट्रिपलेट. कोई पर्टिकुलर अमाइनो एसिड उनके लिए जो है स्पेसिफाइड होता है. टेबल है कॉम्प्लीमेंट्री अमाइनो एसिड और ट्रिपलेट्स का. तो उसके अकॉर्डिंगली यहाँ 3 प्राइम एंड की तरफ जैसे जैसे हम लोग जो है वो 3 प्राइम एंड की तरफ जाते हैं 5 से तो 3 प्राइम एंड की तरफ यहाँ लास्ट में जो कोडाउन होता है यहां पर 3 पॉसिबल कोडॉन हो सकते हैं. UAA हो सकता है, UAG हो सकता है या के UGA हो सकता है. तो ये जो 3 ट्रिपलेट्स हैं यहां पर 3 कोडॉन है यहां पर इनको स्टॉप कोडॉन या टर्मिनेशन कोडॉन या नॉन सेंस कोडॉन कहा जाता है. तो 3 प्राइम एंड की तरफ जो है वो टर्मिनेशन कोडॉन नॉन सेंस कोडॉन और टर्मिनेशन कोडॉन ये
यू ए ए यू ए जी या फिर यू जी ए में से कोई भी एक प्रेजेंट होता है। फिर फर्दर जो है मैसेंजर आरएनए के अंदर ये जो पूरा स्ट्रक्चर है, ये जो पूरा है पार्ट, ये एक मैसेज है प्रोटीन का कि कौन से टाइप के पॉलीपेप्टाइड चेन सेल में सिंथेसाइज होंगे, उसका मैसेज है। यहाँ 5' एंड के पहले यहाँ पर, और यहाँ इस तरफ 3' एंड के थोड़ा आगे तक, यहाँ पर कुछ और रिपीटेड नाइट्रोजन बेसिस का ग्रुप होता है, कुछ ऐसा न्यूक्लियोटाइड का यहाँ पर ग्रुप होता है जो कि रिपीटेड होता है यहाँ पर। तो ये जो पार्ट होता है ये ट्रांसलेशन में पार्टिसिपेट नहीं करता है, ट्रांसलेशन मतलब प्रोटीन सिंथेसिस के प्रोसेस में पार्टिसिपेट नहीं करता है। तो ये जो इधर का पार्ट होता है इसको बोला जाता है यूटीआर, अनट्रांसलेटेड रीजन। यहां पर भी जो है वो कुछ यूटीआर होते हैं, यहां पर भी थोड़ा अनट्रांसलेटेड रीजन होता है। ये हेल्प करता है इनिशिएशन कोडॉन को रिकॉग्नाइज करवाने में, जब राइबोसोमल कॉम्प्लेक्स आता है बाइंड होने के लिए तो इसके थ्रू यहां पर इसका रिकॉग्निशन होता है। सो ये है अपना मैसेंजर आरएनए का स्ट्रक्चर। नेक्स्ट जो है नॉन जेनेटिक आरएनए में सेकेंड टाइप, इट इज आरआरएनए और राइबोसोमल आरएनए। सो राइबोसोमल आरएनए और आरआरएनए, राइबोसोमल आरएनए एज द नेम सजेस्ट इट परमानेंटली एसोसिएटेड विद द राइबोसोम, राइबोसोम के साथ में एसोसिएटेड होता है और बहुत ज्यादा जो है वो फोल्डेड होता है। सो इट इज हाईली फोल्डेड और बहुत स्टेबल होता है। मोस्ट स्टेबल टाइप का आरएनए है और सबसे ज्यादा भी होता है, 80% तक जो है टोटल आरएनए का ये बनाता है। सो नियर अबाउट 75 to 80% ऑफ टोटल आरएनए। एंड मॉलिक्यूलर वेट जो होता है वो 40,000 से लेके 1 लाख डाल्टन यूनिट तक होता है। स्ट्रक्चर जो है वो बहुत ही ज्यादा फोल्डेड है, हाईली फोल्डेड स्ट्रक्चर है, तो हम इसको इस तरह से कैसे भी बना सकते हैं। इस तरह से बहुत ही ज्यादा हाईली फोल्डेड स्ट्रक्चर होता है और यहां पर भी पोलारिटी मेंटेन होती है, एक तरफ इसका 5' और दूसरा एंड जो होता है 3'। ये जो लूप्स बनते हैं, दीज लूप्स दे आर ड्यू टू कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग, कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग की वजह से जो है वो लूप बन जाते हैं। जैसे सपोज कर लो कि यहां पर जो है वो अगर एडेनाइन आ रहा है और यहां पर कहीं पर जो है वो उसका कॉम्प्लीमेंट्री बेस यूरेसिल आ गया, क्योंकि आरएनए है तो यहाँ थायमिन नहीं होगा, यूरेसिल रहेगा, तो इनके बीच में जो है वो टेम्परेरी हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाते हैं और यही टेम्परेरी हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है ये लूप को प्रोड्यूस करती है। सो दिस लूप इज प्रोड्यूस ड्यू टू कॉम्प्लीमेंट्री हाइड्रोजन बॉन्डिंग। Now where this RNA is present, as it is said, it is present inside the ribosome, so that's why it is called the ribosomal RNA or the rRNA. तो ribosome के जो units होते हैं, ribosome के जो sub units होते हैं इस तरह से, larger and smaller sub unit. So this is suppose the larger sub unit, this is smaller sub unit. So इसके अंदर ribosome जो होता है वो दो चीजों से मिलके बनता है, एक जो है वो प्रोटीन का पार्ट रहता है उसके अंदर और दूसरा उसका न्यूक्लिक एसिड यानी आरएनए। सो इट इज कॉल्ड राइबोन्यूक्लियो प्रोटीन। इसी के अंदर जो है वो बहुत हाईली फोल्डेड फॉर्म में आरएनए या ऐसा हाईली लूप्ड फॉर्म में आरएनए यहां पर इसके अंदर प्रेजेंट रहता है। तो इनसाइड द राइबोसोम और इट इज द स्ट्रक्चरल पार्ट ऑफ राइबोसोम, ये राइबोसोम का स्ट्रक्चरल पार्ट बनाते हैं। फिर राइबोसोम का जो काम होता है वो प्रोटीन सिंथेसिस के टाइम पर, जब प्रोटीन सिंथेसिस होती है तो मैसेंजर आरएनए आने के बाद में, मैसेंजर आरएनए जब आता है तो पहले उससे राइबोसोम ही बाइंड करते हैं और राइबोसोम के अंदर जो आरएनए है, राइबोसोमल आरएनए, वो ट्रांसफर आरएनए और मैसेंजर आरएनए के जो कोडॉन है, ट्रांसफर आरएनए के ऊपर एंटी कोडॉन होते हैं वो हम लोग देखेंगे उसके लूप पर, तो इसके करेक्ट ओरिएंटेशन में हेल्प करता है।
मतलब के ट्रांसफर आरएनए का जो एंटीकोडॉन लूप है उसके पास में जो तीन एंटीकोडॉन बेसेस हैं वो बराबर कोडॉन के साथ में जो है करेक्ट बेस पेयरिंग बना पाए, इस चीज को इंश्योर करवाता है राइबोसोमल आरएनए व्हिच इज प्रेजेंट इनसाइड द राइबोसोम। देन द थर्ड टाइप, तीसरे टाइप का जो आरएनए है वो है ट्रांसफर आरएनए। ट्रांसफर आरएनए और इन शॉर्ट इसको हम लोग टी आरएनए लिखते हैं। तो जितने भी आरएनए हैं सारे के सारे आरएनए जो है वो सिंगल स्ट्रैंडेड ही होते हैं, ये भी सिंगल स्ट्रैंडेड है बट ये भी फोल्डेड होता है, तो इसके अंदर फोल्डिंग के जो है अलग अलग पैटर्न देखने को मिलते हैं। टोटल आरएनए का ये 10-20% होता है, यानी टोटल आरएनए जितना भी टाइप का आरएनए होता है उसका 10-20% ये बनाता है। और ये जितने भी आरएनए हैं सब में साइज के या मॉलिकुलर वेट के हिसाब से हम लोग देखें तो ये स्मॉलेस्ट आरएनए होता है। सो बाय इट्स साइज और मॉलिकुलर वेट इट इज द स्मॉलेस्ट आरएनए हैविंग 73-93 न्यूक्लियोटाइड, मतलब इतने न्यूक्लियोटाइड इसके अंदर होते हैं। अलग अलग वे में इसकी फोल्डिंग्स होती हैं और मॉलिकुलर वेट जो है इसका 23,000 से 30,000 के बीच में है। डाल्टन यूनिट है तो 23,000 से 30,000 इसका मॉलिकुलर वेट होता है। और इसको जो है सोल्युबल आरएनए या एस आरएनए भी बोलते हैं क्योंकि ये एनएसीएल के अंदर सोडियम क्लोराइड के नॉर्मल सॉल्यूशन के अंदर जो है आसानी से डिसॉल्व हो जाता है और अपनी साइज छोटा होने की वजह से इसको सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक जो नॉर्मल सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक है उसके थ्रू इजीली सेपरेट नहीं कर सकते। सो इट इज सीन आफ्टर सेंट्रीफ्यूगेशन इन द सुपरनेटेंट पार्ट। तो इसके लिए इसको एस आरएनए सॉल्युबल आरएनए सुपरनेटेंट वाला आरएनए भी बोला जाता है। अब इसके फोल्डिंग के पैटर्न के बेसिस पर, मतलब इसके कौन से बेसिस पर ये फोल्ड हो रहा है उसके बेसिस पर इसके जो है वो दो मॉडल्स बताए हुए। एक जो मॉडल होता है इसका उसको कहा जाता है हेयर पिन मॉडल। और दूसरा जो मॉडल है इसका फोल्डिंग के बेसिस पर उसको कहते हैं क्लोवर लीफ लाइक मॉडल। सो हेयर पिन मॉडल, देखने में हेयर पिन मॉडल जो है वो सिंपल सा मालूम देता है। सो हेयर पिन मॉडल जो है वो कुछ इस तरह से दिखता है। ओल्डर टाइम में जो हेयर पिन यूज होता था वो हेयर पिन कुछ इसी तरह का दिखता रहा होगा, तो इसके लिए साइंटिस्ट ने इसको आइडेंटिफाई किया था, उसने इसको इस तरह से बताया कि ये हेयर पिन जैसा दिखता है। हेयर पिन मॉडल जो है इसको प्रपोज किया था, बताया था हॉगलैंड ने। सो इट इज कॉल्ड हॉगलैंड मॉडल। और क्लोवर लीफ जो मॉडल है इसको हॉली नाम के साइंटिस्ट ने इंट्रोड्यूस किया था। नाउ हेयर पिन जो मॉडल है इसके अंदर हमको एक फ्री लूप देखने को मिल रहा है यहाँ पर। तो ये जो फ्री लूप है, this free loop it is called anticodon loop। और इस anticodon loop पर यहां पर तीन unpaired nitrogen bases या nucleotides present रहते हैं। these three unpaired nucleotide they are called anticodon। ये जो एंटीकोडॉन होते हैं दीज एंटीकोडॉन्स दे आर कॉम्प्लीमेंट्री टू द कोडॉन्स ऑफ द मैसेंजर आरएनए। तो मैसेंजर आरएनए के ऊपर जो डिफरेंट कोडॉन्स होते हैं जो कि कोड करते हैं अलग अलग अमीनो एसिड के लिए, उनके कॉम्प्लीमेंट्री एंटीकोडॉन यहाँ पर इसके फ्री एंड पर या फ्री लूप के ऊपर प्रेजेंट रहते हैं। ऐसे ही इसका एक जो आर्म है वो लॉन्गर होता है,
तो जो लॉन्गर आर्म होता है यहाँ पर, ये वाला पार्ट, ये है 3' और ये है 5'। तो यहाँ पर फ्री अनपेयर्ड नाइट्रोजन बेसिस सी सी ए ये प्रेजेंट होते हैं। दिस आर्म इट इज कॉल्ड एज एक्सेप्टर आर्म और एक्सेप्टर एंड। सो दिस इज एक्सेप्टर आर्म। ये एक्सेप्टर आर्म के ऊपर कोई पर्टिकुलर अमाइनो एसिड जो है वो आकर के बाइंड होता है। तो यहां पर जो अमाइनो एसिड बाइंड होगा उसका ही कॉम्प्लीमेंट्री कोडॉन यहां होगा, या अगर इसका अपोजिट भी बोले तो भी ट्रू होगा कि जो एंटीकोडॉन यहां पर होगा उसका कॉम्प्लीमेंट्री अमाइनो एसिड ही हमेशा इसके 3' आर्म के ऊपर आकर के बाइंड होगा। अब इसको बाइंड करवाने का जो काम है और इसको लो एसोसिएट करवाने का जो काम है वो एंजाइम करता है, अमाइनो असाइल सिंथेटेज। तो अमाइनो असाइल सिंथेटेज जो एंजाइम होता है वो आइडेंटिफाई करता है कि यहाँ पर कौन सा एंटीकोडॉन है और उसकी उसी एंटीकोडॉन के अकॉर्डिंगली उसका कॉम्प्लीमेंट्री अमाइनो एसिड 3' के ऊपर आके अटैच होता है और फिर उसके बाद में उसको ट्रांसफर करता है ग्रोइंग पॉलीपेप्टाइड चेन पर। यहाँ 5' एंड जो है यहाँ पर एक फ्री ग्वानिन जो है प्रेजेंट रहता है। तो ये ऐसे इसका पूरा स्ट्रक्चर होता है। नाउ ट्रांसफर आरएनए जो है इट इज आल्सो कॉल्ड एज द एडैप्टर मॉलिक्यूल। ट्रांसफर आरएनए को एडैप्टर आरएनए मॉलिक्यूल भी बोलते हैं। इसलिए इसको एडैप्टर आरएनए मॉलिक्यूल कहते हैं क्योंकि ये कोई पर्टिकुलर अमाइनो एसिड से अपने 3' एंड पर जाकर के बाइंड होता है और फिर उसकी उसको ट्रांसफर करता है ग्रोइंग पॉलीपेप्टाइड चेन पर। तो ये है उसका एक मॉडल जो कि हेयर पिन मॉडल है। सो इट इज द हेयर पिन मॉडल ऑफ ट्रांसफर आरएनए। क्लोवर लीफ लाइक जो मॉडल है वो हम लोग जो है प्रोजेक्टर पर देख लेते हैं। उसको वो थोड़ा कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर है, वहां पर भी अलग अलग डिफरेंट लूप्स हैं, तो उसको हम लोग देखते हैं। ओके, सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ ट्रांसफर आरएनए और ये जो मॉडल है जो यहां हम लोग देख रहे हैं दिस इज द क्लोवर लीफ लाइक मॉडल ऑफ ट्रांसफर आरएनए व्हिच वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय हॉली। तो यहां पर हम लोग देखें तो बहुत सारे जो है वो हमको लूप दिख रहे हैं, 3-4 लूप दिख रहे हैं यहाँ पर, ये यहाँ पर सर्कल में जो दिखाया। सो दिस इज द लूप टू फॉर्म। नाउ इसके अंदर भी एक चीज तो कॉमन है जो हमने वहां पर क्लोवर लीफ वाले मॉडल में देखा था, ये वाला जो लूप है फ्री लूप, दिस इज कॉल्ड द एंटी कोडॉन लूप। तो ये वाला जो लूप है इट इज द एंटी कोडॉन लूप एंड दिस एंटी कोडॉन लूप यहां पर फ्री नाइट्रोजन बेसिस जो है वो प्रेजेंट रहते हैं। तो ये जो फ्री नाइट्रोजन बेसिस यहां पर प्रेजेंट रहते हैं ये अटैच होते हैं मैसेंजर आरएनए के कोडॉन से, मतलब बेस पेयरिंग बनाते हैं मैसेंजर आरएनए के कोडॉन से। और यहां पर इसके अपोजिट जो ऊपर हम लोग स्टेम या आर्म देख रहे हैं यहां इस जगह पर, दिस इज द एक्सेप्टर स्टेम लिखा हुआ है या एक्सेप्टर आर्म है। तो यहां पर 3' एंड के ऊपर ये अमाइनो एसिड अटैचमेंट साइट है। तो यहाँ पर अमाइनो एसिड जो है वो कोई पर्टिकुलर अमाइनो एसिड इसके रेस्पेक्ट में आके अटैच होता है। दो साइड लूप भी यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं, ये वाला जो लूप है दिस इज कॉल्ड एज द टी साई सी लूप और टी साई सी आर्म। टी साई सी इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर कुछ आरएनए ट्रांसफर आरएनए के अंदर कुछ स्पेसिस के अंदर थायमिन भी जो है वो प्रेजेंट रहता है और साई जो है यहाँ पर इसलिए बोला गया है इसको क्योंकि यहाँ पर स्यूडो यूरिडीन या स्यूडो यूरेसिल कुछ अनयूजुअल नाइट्रोजन बेसिस भी प्रेजेंट रहे हैं देखे गए, तो इसके लिए इसको टी साई सी लूप बोलते हैं या टी साई सी आर्म बोलते हैं। ये एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है आरएनए को। और इस तरफ अगर हम लोग देखें इसके अपोजिट एंड पर दिस इज कॉल्ड डी आर्म, डी लूप भी बोलते हैं, डी स्टेम और या कि इसको डी एच यू आर्म भी कहते हैं। डी एच यू स्टैंड करता है डाई हाइड्रो यूरिडीन के लिए। तो ये भी एक तरह का अनयूजुअल नाइट्रोजन बेस है जो कुछ स्पेसिस के ट्रांसफर आरएनए के इस तरफ के आर्म में देखने को मिलता है, तो इसलिए इसको जो है डीएचयू आर्म या डीएचयू लूप बोला जाता है। इसको राइबोसोमल बाइंडिंग लूप भी बोलते हैं, राइबोसोम से बाइंड करवाने में जो है ये हेल्प करता है। फिर एक एक्स्ट्रा लूप भी हमको जो है यहाँ पर दिख रहा है, ये वाला छोटा सा लूप, दिस इज कॉल्ड वेरिएबल आर्म और वेरिएबल लूप।
समटाइम कुछ आरएनए के अंदर, कुछ ट्रांसफर आरएनए के अंदर ये वाला जो लूप होता है ये अपसेंट होता है। तो ये स्ट्रक्चर हमको जो है वो बेसिक स्ट्रक्चर याद रखना है। मेन यहाँ इंपॉर्टेंट ये दोनों बातें, ये दोनों चीजें हैं, एंटीकोडॉन लूप और एंटीकोडॉन के अपोजिट यहाँ पर हमको ये जो पार्ट देख रहे हैं हम लोग, ये वाला एक्सेप्टर स्टेप या एक्सेप्टर आर्म। ओके, सो यहाँ पे हमने जो है वो अपने आरएनए के टाइप्स को कंप्लीट कर लिया है। नाउ वी विल सी द डीएनए रेप्लिकेशन प्रोसेस। तो पहले हम लोग थोड़ा डीएनए रेप्लिकेशन का जो इंट्रोडक्शन है वो हम लोग देखते हैं अपने बोर्ड पर, और उसके बाद में फिर हम लोग उसका सेमी कंजर्वेटिव मॉडल के लिए एक एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है, उस एक्सपेरिमेंट को अगेन हम लोग जो है प्रोजेक्टर पर देखते हैं। ओके, सो दिस इज द नेक्स्ट टॉपिक, रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए। तो डीएनए रेप्लिकेशन और उसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ, ये हम लोग जो है अभी इसके अंदर स्टडी करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज मीन बाय द रेप्लिकेशन। तो रेप्लिकेशन की मीनिंग क्या है, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द डीएनए डुप्लीकेशन। सो डीएनए रेप्लिकेशन, इट इज अ प्रोसेस इन विच द एग्जिस्टिंग डीएनए मॉलिक्यूल, इट फॉर्म्स इट्स ओन ओरिजिनल रेप्लिका कॉपी। मतलब जहां पर एग्जिस्टिंग डीएनए मॉलिक्यूल, जो पहले से प्रेजेंट डीएनए मॉलिक्यूल है, वो डीएनए मॉलिक्यूल अपने जैसी जो है वो दूसरी कॉपी प्रोड्यूस करेगा, उसको बोला जाता है रेप्लिकेशन प्रोसेस या डुप्लीकेशन प्रोसेस। तो ये जो प्रोसेस है, ये अगर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है तो न्यूक्लियस के अंदर होगा, क्योंकि पूरा का पूरा डीएनए जो है वो क्रोमोसोम के फॉर्म में प्रेजेंट होता है यूकैरियोट्स में। सो इन केस ऑफ यूकैरियोट, द कंप्लीट प्रोसेस टेक्स प्लेस इनसाइड द न्यूक्लियस, एंड फॉर प्रोकैरियोट इट ऑकर्स इन साइटोप्लाज्म। तो प्रोकैरियोट के लिए ये साइटोप्लाज्म में होगा और यूकैरियोट के लिए इनसाइड न्यूक्लियस होगा। नाउ अब ये जो प्रोसेस है ये कब होता है, सेल साइकिल के इस फेज के टाइम पर। हमने पढ़ा होगा जब सेल साइकिल स्टडी किया होगा, तो वहां पर सेल साइकिल में एक फेज है, G1 फेज है, फिर उसके बाद S फेज है, फिर G2 फेज है। तो इस तरह से जो S फेज होती है सेल साइकिल की, तो उसके S फेज में पूरा का पूरा जो डीएनए है, इंटायर डीएनए रेप्लिकेट होता है। अब इसका जो टाइम है, डीएनए रेप्लिकेशन का जो टाइम है, ये अलग अलग ऑर्गेनिज्म के लिए अलग अलग है। तो ये डिपेंड करता है लेंथ ऑफ द डीएनए पर। जैसे अगर हम लोग जो है फॉर कंपैरिजन अगर बात करें तो ई कोलाई के लिए, तो ई कोलाई के लिए जो डीएनए है उसके अंदर जो बेस पेयर है 4.6 × 10⁶ बेस पेयर फॉर ई कोलाई। तो ई कोलाई के पास में 4.6 × 10⁶ बेस पेयर का डीएनए ई कोलाई के अंदर होता है, और उसकी जो सेल साइकिल का ड्यूरेशन है ई कोलाई के अंदर वो 20 मिनट का होता है। अब वो पूरी सेल साइकिल, मतलब सेल डिवीजन का जो टाइम है वो 20 मिनट है। अब उसमें से 18 मिनट लगते हैं उसके डीएनए को रेप्लिकेट होने के लिए। तो 18 मिनट डीएनए रेप्लिकेशन का टाइम जो रिक्वायर्ड है ये ई कोलाई के लिए रिक्वायर्ड है। फिर ऐसे ही अगर हम लोग जो है ह्यूमन सेल की बात करते हैं, तो ह्यूमन सेल के अंदर जो बेस पेयर है वो होते हैं 6.6 × 10⁹ बेस पेयर डिप्लॉयड के अंदर। तो ये डीएनए रेप्लिकेट होने के लिए रेस्पेक्टिवली और टाइम लगता है, और ये अलग अलग सेल के अंदर अलग अलग ड्यूरेशन है। उसका रीजन ये है कि जो यूकैरियोट्स होते हैं उनके जो बॉडी सेल्स हैं, अलग अलग बॉडी पार्ट्स के जो सेल्स हैं और उनके, वो ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, एसोसिएटेड विद डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स होते हैं। तो उनके अंदर टाइम जो है वो ज्यादा लग जाता है रेप्लिकेशन का। So, यहां हम जो है अभी पहले प्रोसेस देख लेते हैं कि डीएनए रेप्लिकेशन का प्रोसेस जो है वो कैसे होता है। उसी के साथ में एंजाइम मशीनरी भी देखते हैं। एनसीईआरटी में अलग से करके टॉपिक दिया हुआ है द मशीनरी एंड द एंजाइम, मतलब कौन कौन से एंजाइम जो है वो रिक्वायर्ड है वो अलग से दिया हुआ है। तो हम लोग पहले ही जो है वो प्रोसेस और मशीनरी और एंजाइम एक साथ में देख लेते हैं, और उसके बाद में फिर हम लोग उसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ स्टडी करेंगे। तो यहां पे मैकेनिज्म देखते हैं हम लोग पहले। सो फर्स्ट वी विल स्टडी द मैकेनिज्म ऑफ रेप्लिकेशन, डीएनए रेप्लिकेशन।
मैकेनिज्म ऑफ डीएनए रेप्लिकेशन, तो इसके अंदर हम लोग इस प्रोसेस को अपनी कन्वीनियंस के लिए अलग अलग स्टेप्स में डिवाइड कर लेते हैं। तो इसमें जो पहला प्रोसेस है, पहली जो मेजर स्टेप है, वो होती है एक्टिवेशन प्रोसेस, एक्टिवेशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड। ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन,
ओरिजिन और इट इज ऑल्सो कॉल्ड इनिशिएशन पॉइंट, जहां से प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है। इसको ओ आर आई भी बोलते हैं। प्रोकैरियोट्स के लिए जो होता है सिंगल ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होता है, और यूकैरियोट का डीएनए जो है वो कॉम्प्लिकेटेड होता है, मॉलिक्यूल लंबा होता है, तो उनके अंदर यूकैरियोट्स के अंदर मल्टीपल ओरिजिन होते हैं। अब उसके बाद में ओरिजिन के बाद में नेक्स्ट जो है वो है उसकी ओपनिंग, सो इट इज अनवाइंडिंग और अनजिपिंग मींस ओपनिंग ऑफ द डीएनए डबल हेलिक्स। फिर सी स्टेप जो रहेगी वो हम लोग देखेंगे सिंथेसिस। मैं पहले स्टेप्स लिख देता हूं, उसके बाद मैं उस तरफ डायग्राम के थ्रू उसको एक्सप्लेन कर देता हूं। सिंथेसिस ऑफ न्यू स्ट्रैंड, अब दोनों जो स्ट्रैंड्स होते हैं डीएनए के वो अलग अलग तरह से सिंथेसाइज होते हैं, तो हम दोनों चेन के ऊपर दोनों टेम्पलेट्स के ऊपर देखेंगे। न्यू स्ट्रैंड दोनों चेन पर अलग अलग तरह से होती है, तो लीडिंग स्ट्रैंड और लैगिंग स्ट्रैंड किसको कहते हैं और उनके ऊपर सिंथेसिस कैसे होती है ये भी इसके अंदर हम लोग देखेंगे। देन इसके बाद में सिंथेसिस कंप्लीट होने के बाद में हम लोग देखेंगे फॉर्मेशन ऑफ डॉटर डीएनए मॉलिक्यूल, मतलब दोनों चेन कंबाइन कैसे होते हैं। फॉर्मेशन ऑफ डॉटर डीएनए मॉलिक्यूल, सो एक्टिवेशन तो हमने देख लिया कैसे होता है एटीपी के साथ में रिएक्ट करना। नाउ प्रोसेस ऑफ रेप्लिकेशन, सो प्रोसेस ऑफ रेप्लिकेशन इट बिगिंस विद आइडेंटिफिकेशन ऑफ ओरिजिन पॉइंट, और उसके बाद में फिर ओरिजिन पॉइंट आइडेंटिफाई होने के बाद में नेक्स्ट जो है उसकी अनवाइंडिंग। तो पहले हम लोग जो है एक डबल हेलिकल स्ट्रक्चर यहां पर बना लेते हैं। So this is the double helical structure of DNA. Polarity भी हम लोग जो है यहां पर लिख लेते हैं 3 prime और इसके opposite यहां पर 5, this is 3 and 5. तो जो origin होता है ये वो point होता है जहां से replication start होता है, जैसा मैंने अभी बताया कि eukaryote के लिए multiple origin होते हैं और प्रोकैरियोट के लिए जो है सिंगल ओरिजिन होता है। तो प्रोकैरियोट के लिए जो ओरिजिन होता है वो उसका जो लूप होता है जो सर्कुलर डीएनए का वहीं पर कहीं पर मिडल में प्रेजेंट होता है। तो यहां पर जो अनवाइंडिंग है, सपोज कर लो ये यूकैरियोटिक अगर डीएनए है तो इसकी जो अनवाइंडिंग है वो किसी ऐसे पॉइंट से स्टार्ट होगी जो कि ओरिजिन होगा, और ओरिजिन कैसे आइडेंटिफाई होता है, कहीं पर जो है वो ऐसा पार्ट होता है डीएनए का जहां पर ए डबल वन टी ए डबल वन टी बहुत ज्यादा बार आता है, यानी कंटिन्यू कई बार A11T A11T आता है, तो उसको एटी रिच रीजन कहते हैं। तो जो एटी रिच रीजन होता है वहीं पर ओरिजिन होता है। तो यहाँ जो ओरिजिन है सपोज कर लो अगर हम लोग इसमें अपने कन्वीनियंस के लिए ओरिजिन जो है वो यहाँ इस पॉइंट पर लेते हैं, सपोज दिस पार्ट इट इज द ओरिजिन ओ आर आई, तो इस ओरिजिन पॉइंट के ऊपर जो एंजाइम्स हैं डिफरेंट टाइप के वो एंजाइम आकर के यहां पर बाइंड होना स्टार्ट होते हैं। तो यहां पर सबसे पहले जो है एंडो न्यूक्लियस और हेलिकेज, ये दोनों कॉम्प्लेक्स हैं एंजाइम के, ये दोनों आकर के यहां पे बाइंड होते हैं। तो एंडो न्यूक्लियस एंजाइम जो होता है वो
वो यहाँ ओरिजिन पे आके अटैच होता है और थोड़ा एक या दो न्यूक्लियोटाइड्स के बीच के जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं उनको ब्रेक करता है, वो अनवाइंड नहीं करता है, वो खाली उसको लूज कर देता है वहां पर जहां पे ट्विस्ट होता है उसको लूज करता है। और फिर उसके बाद में नेक्स्ट जो एंजाइम है, मैं एंजाइम लिखते जाता हूँ एक तरफ यहाँ पर, सो यहां से लिखते जाते हैं हम लोग उसको। एंडोन्यूक्लियस एंड अलोंग विद एंडोन्यूक्लियस हेलिकेज, दिस हेलिकेज इज ऑल्सो कॉल्ड एज रेप्लिकेशन प्रोटीन, दिस इज रेप्लिकेशन प्रोटीन, रेप प्रोटीन शॉर्ट में लिखते हैं। तो ये रेप्लिकेशन प्रोटीन या हेलिकेज जो होता है कट किए हुए लूप के ऊपर आके अटैच होता है और विद द हेल्प ऑफ एटीपी एंड जीटीपी इट विल अनवाइंड द डीएनए डबल हेलिक्स। तो यहां पर जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं नाइट्रोजन बेसिस के बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं ये हाइड्रोजन बॉन्ड्स को ये ब्रेक करता है और इनको ब्रेक करने के बाद में फिर इसको अनवाइंड करता है। अब ये अनवाइंड हुआ वाला जो डीएनए होता है, ये अनवाइंड डीएनए हमको कैसा नजर आएगा, इस तरह से नजर आता है ये। ये जो स्ट्रक्चर हम देख रहे हैं ये यहां से इतना पॉइंट, इसको बोला जाता है रेप्लिकेशन फॉर्क, इसको रेप्लिकेशन फॉर्क बोलते हैं। तो यूकेरियोट में ये ऐसा रेप्लिकेशन फॉर्क लाइक स्ट्रक्चर बनता है, वी शेप या इनवर्टेड लैम्डा शेप स्ट्रक्चर बनता है, बट प्रोकैरियोट के अंदर ऐसा नहीं होता है। प्रोकैरियोट के अंदर जो डीएनए होता है वो हमको पता है कि ऐसा सर्कुलर डीएनए होता है, डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए। तो फॉर प्रोकैरियोट अगर हम देखेंगे तो अगर मान लो यहां पर रेप्लिकेशन का ओरिजिन इस पॉइंट पर है, तो जब ये यहां से अनवाइंड होता है, जब ये यहां से ओपन होता है, तो ये ओपन होने के साथ ही ये ऐसा एक लूज बबल लाइक स्ट्रक्चर हमको मिलेगा, ऐसा दिखता है। तो ये जो पार्ट होता है दिस इज कॉल्ड एज ट्रांसक्रिप्शन बबल, यहां पे ट्रांसक्रिप्शन बबल बनता है और यहां पर हम देख रहे हैं तो यहां पे हमको ट्रांसक्रिप्शन रेप्लिकेशन बबल, रेप्लिकेशन बबल मिलता है यहां पे और यहां पे रेप्लिकेशन फॉर्क मिलता है। दिस इज रेप्लिकेशन बबल एंड दिस इज रेप्लिकेशन फॉर्क, ट्रांसक्रिप्शन नहीं है रेप्लिकेशन। ओके, तो हमको जो है वो यूकेरियोट के रिस्पेक्ट में यहां स्टडी करना है। अभी नेक्स्ट जो है जो एंजाइम यहां पर हेल्प करता है इन केस ऑफ द यूकेरियोट, अब जैसे सपोज कर लो कि ये पॉइंट है यहां तक अपना हेलिकेज एंजाइम पहुंचा हुआ है, अब ये हेलिकेज एंजाइम जो है ये ऊपर के और लूप्स को जो है वो अनवाइंड करता जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होता कि पूरा डीएनए एक साथ में खुल जाए और फिर रेप्लिकेशन स्टार्ट हो। जैसे ही डीएनए की अनवाइंडिंग स्टार्ट होती है ना, सिंथेसिस यानी आगे की जो प्रोसेस है अनवाइंडिंग के साथ ही सिंथेसिस भी जो है वो स्टार्ट हो जाती है, और जैसे ही थोड़ा डीएनए सिंथेसाइज होता है ना तो डबल हेलिकल डीएनए मॉलिक्यूल का जो हेलिक्स है वो हेलिक्स की ट्विस्टिंग भी स्टार्ट हो जाती है। तो हम लोग इसको तो ऐसे स्टेप्स में पढ़ रहे हैं अपने कन्वीनियंस के लिए, लेकिन प्रोसेस जो है ये सारी स्टेप्स जो होती है ये साइमल्टेनियसली होती है। प्रोकैरियोट्स के केस में जो है बहुत सिंपल रेप्लिकेशन होता है, उसको थीटा मॉडल भी बोला जाता है क्योंकि थीटा लाइक अपीयर होता है वो। तो यहां पर जो है यहां पे जैसे ये दोनों स्ट्रैंड्स ओपन होना स्टार्ट होती हैं, तो जो ऊपर के लूप्स होते हैं ऑन दोस अपर लूप्स जो कि अभी स्टिल ट्विस्टेड है वहां पर स्ट्रेन एग्जर्ट होता है। स्ट्रेन, स्ट्रेन मतलब वहां पर ऐसा प्रेशर एग्जर्ट होता है, तो उस प्रेशर को रिलीव करने के लिए, उसको खत्म करने के लिए यहां एक एंजाइम होता है, इट इज कॉल्ड एज टोपो आइसोमेरेज एंजाइम। टोपो आइसोमेरेज की जैसी ही एक्टिविटी करने वाला प्रोकैरियोट्स के अंदर एक एंजाइम होता है, इट इज कॉल्ड एज गायरेज एंजाइम।
तो मैं यहां पर गायरेज भी लिख देता हूं और आगे लिख देता हूं फॉर प्रोकैरियोट्स। और टोपो आइसोमेरेज जो होता है ये यूकैरियोट्स के अंदर है। सो दिस इज फॉर यूकैरियोट। यूकैरियोट के लिए टोपो आइसोमेरेज और प्रोकैरियोट्स के लिए डीएनए गायरेज। इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है सुपर कॉइलिंग रिलीव करना। सुपर कॉइलिंग रिलीव करने का मतलब ये है कि जैसे सपोज कर लो कि डीएनए की दो स्ट्रैंड्स है वो एक दूसरे पर ऐसे ट्विस्टेड है और जब ये ट्विस्ट ओपन होगा तो ऊपर के लूप्स जो है ये वाले ये टाइट हो जाएंगे। तो टोपो आइसोमेरेज क्या करता है, ऊपर के लूप्स को यहां से सपोज कर लो कि इसको हम इमेजिन कर सकते हैं ऐसे कि जैसे मान लो हमारे पास में दो रोप्स हैं, दो रस्सी हैं, वो एक दूसरे पर ऐसे बल खाई हुई रस्सी हैं, ये ऐसे पूरा ऐसे बल खाई हुई रस्सियां हैं। तो अगर इसको हम लोग ओपन करेंगे ऐसे खींचेंगे तो ऊपर के लूप्स जो है वो टाइट हो जाएंगे। अब वो ऊपर के लूप्स को ढीला करने का, लूज करने का मेथड ये है यहां पर कि जो टोपो आइसोमेरेज होता है वो ऊपर के लूप्स में सपोज यहां पर टोपो आइसोमेरेज उसके आगे होता है, यहां पर से उसको कट करेगा इस तरफ से और कट करने के बाद में जो उसका ट्विस्ट रहेगा, जो बल रहेगा उसको खोल देगा और उसके बाद में फिर वापस से इसको यहीं से रीसील कर देगा, यहां से उसको री जॉइन कर देगा। तो इसकी वजह से जो है फिर हेलिकेज एंजाइम और आगे बढ़ सकता है और ज्यादा उसको फिर अनवाइंड कर सकता है। तो ये तो हो गया कि ओपनिंग कैसे हो रही है। नेक्स्ट हम देखते हैं सिंथेसिस। नाउ सिंथेसिस जो है इट इज परफॉर्म बाय डीएनए पॉलीमरेज। तो नेक्स्ट जो एंजाइम है वो है डीएनए पॉलीमरेज। डीएनए पॉलीमरेज से पहले सिंथेसिस के लिए यहां पर ये जो स्ट्रैंड हम देख रहे हैं, ये वाली स्ट्रैंड मतलब हेलिकेज के अपोजिट थ्री प्राइम से ये वाली जो स्ट्रैंड है इट इज कॉल्ड एज लीडिंग टेम्पलेट। टेम्पलेट बोलते हैं सपोर्टिंग स्ट्रैंड को। और ये जो है इसको कहेंगे लैगिंग टेम्पलेट। तो ये लीडिंग और लैगिंग टेम्पलेट हो गए। जैसे ये ओपन होते हैं लीडिंग लैगिंग टेम्पलेट, ये वापस रीवाइंड होने के भी चांसेस होते हैं इनके। तो इनकी रीवाइंडिंग को रोकने के लिए या कि इनको ओपन फॉर्म में स्टेबिलाइज करने के लिए कुछ और प्रोटीन्स होते हैं जो इसके ऊपर आके अटैच होते हैं। यहां पर मैं इनको इस तरह से ब्लू कलर से स्फेरिकल फॉर्म में शो कर देता हूं। These proteins, they are called SSBP, single strand binding protein. तो ये single strand binding proteins हैं। ये क्या करते हैं? ये open DNA को stretch करके रखते हैं। These proteins are also called as DNA stabilizing protein और helix stabilizing protein। ये अलग-अलग नाम हैं, अलग-अलग तरह से question आता है। See NCERT के अंदर इसको इतना detail में तो नहीं deal किया है। बट फिर भी जो है उसके जो बेसिक पॉइंट्स हैं वो आपको याद होना चाहिए। कभी क्वेश्चंस जो है उसके ऊपर बनते हैं, प्रीवियस इयर्स में कभी कभी क्वेश्चंस आए हैं। तो ये सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन या डीएनए स्टेबलाइजिंग प्रोटीन है, इसको स्टेबलाइज करके रखते हैं। नेक्स्ट अब जो सिंथेसिस है, तो सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन यहां पर मैं लिख देता हूं क्योंकि ये भी एंजाइम की तरह ही वर्क करते हैं, उसको होल्ड करने का काम करते हैं। सिंथेसिस ऑन लीडिंग स्ट्रैंड, ये वाले स्ट्रैंड के ऊपर लीडिंग टेम्पलेट के ऊपर जो सिंथेसिस होती है उसको लीडिंग स्ट्रैंड कहते हैं। लैगिंग के ऊपर जो होती है उसको लैगिंग स्ट्रैंड कहते हैं। लीडिंग स्ट्रैंड के ऊपर जो सिंथेसिस होती है वो फास्ट होती है और लैगिंग के ऊपर जो होती है वो स्लो होती है। तो यहां पर जो सिंथेसिस स्टार्ट होती है वो एक छोटे से आरएनए के टुकड़े से स्टार्ट होती है जिसको कहा जाता है आरएनए प्राइमर। तो नेक्स्ट जो एंजाइम है वो है प्राइमेज। प्राइमेज तो एक्चुअली जो प्राइमेज है ये छोटा सा आरएनए का टुकड़ा है, यहां पर इस तरह से कुछ 10 टू 20 न्यूक्लियोटाइड्स लॉन्ग होता है और ये इसका कॉम्प्लीमेंट्री होगा 5 to 3। दिस इज द आरएनए, आरएनए स्ट्रैंड, इट इज कॉल्ड एज आरएनए प्राइमर।
आरएनए प्राइमर। तो इसकी सिंथेसिस जो है वो प्राइमेज करता है। प्राइमेज एंजाइम इज ऑल्सो कॉल्ड एज डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, इसको डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज भी बोलते हैं। और उसके बाद में जो एंजाइम है वो है डीएनए पॉलीमरेज। डीएनए पॉलीमरेज, तो डीएनए पॉलीमरेज जो है, अलग अलग टाइप के पॉलीमरेज एंजाइम होते हैं, डीएनए पॉलीमरेज 1, 2, 3, 4, ये सब जो है वो आगे हायर क्लासेस में सबके अपने स्पेसिफाइड फंक्शंस के साथ में पढ़ने होते हैं। तो यहां पर अभी डीएनए पॉलीमरेज याद रखने हैं, रखना है हमको। तो डीएनए पॉलीमरेज क्या करता है, इस 3 प्राइम पॉइंट को, एंड को, जो एक्टिवेटेड न्यूक्लियोटाइड है, यहां पर जो एक्टिवेशन हुआ था वो एक्टिवेटेड न्यूक्लियोटाइड के सामने से उसको एक्सटेंड करता है। जैसे यहां पर अगर मान लो साइटोसिन आया तो यहां गुआनिन आ जाएगा, यहां गुआनिन तो साइटोसिन, फिर यहां पर एडेनाइन तो थायमिन, तो इस तरह से उसको आगे एक्सटेंड करता है। हां, यहां पर अगर एडेनाइन आया रहेगा तो यहां पर इसमें जो प्राइमर होगा इसमें यूरेसिल आएगा क्योंकि वो आरएनए है, तो इसी को आगे फर्दर एक्सटेंड कर दिया जाता है। अब जब ये आगे एक्सटेंड होता है तो यहां पर जो ये डीएनए की स्ट्रैंड है, इस डीएनए की स्ट्रैंड में और ये आरएनए की स्ट्रैंड के बीच में यहां पर एक छोटा सा जो है वो गैप बचा हुआ रहता है, उसको बाद में फिल किया जाता है। नेक्स्ट जो प्रोसेस होगा वो है प्राइमर का रिप्लेसमेंट। तो प्राइमर का जो रिप्लेसमेंट होता है उसको परफॉर्म किया जाता है आरएनएस एच, आरएनएस एच, राइबोस न्यूक्लियस, राइबो न्यूक्लियस हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम, मतलब ये इसको डिग्रेड करना और फिर उसके बाद में उसको रिप्लेस करना। तो इसको रिप्लेस कर दिया जाता है, अब ये आरएनए प्राइमर नहीं रह गया, फिर इसको डीएनए से रिप्लेस कर दिया जाता है। तो ये अभी यहां पर जो है ये सपोज कर लो ये हो गया अपना डीएनए का टुकड़ा प्राइमर रिप्लेस वाला। नेक्स्ट ये यहां पर जो गैप है, क्योंकि अब ये वाला भी डीएनए है, ये भी डीएनए है, अब इस गैप को जो है वो सील करना होता है। तो इसको सील करने का जो काम है वो परफॉर्म करता है नेक्स्ट एंजाइम अपना। तो जो अपना नेक्स्ट एंजाइम है इट इज कॉल्ड डीएनए लाइगेज। तो यहां पर लाइन से जैसे जैसे एंजाइम यूज में आ रहे हैं, जो जो एंजाइम लिखे हुए, और ये स्ट्रैंड का नाम मैं लिख देता हूं यहां पर, दिस इज कॉल्ड लैगिंग टेम्पलेट। तो यहां पर सिंथेसिस हो गई है, ये गैप को डीएनए लाइगेज क्या कर देता है, इस तरह से फिल कर देता है। कोई न्यूक्लियोटाइड बाकी नहीं होता, बस खाली उसको ज्वाइन करना होता है, तो उसको ज्वाइन कर देता है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना देता है। इस जगह पर जो सिंथेसिस होती है, ये सिंथेसिस ये इसके अपोजिट डायरेक्शन में होती है, और यहां पर जो सिंथेसिस है वो फ्रेगमेंट में होती है, टुकड़ों में होती है। तो यहां जो टुकड़े वाली जो सिंथेसिस है इसमें इस तरह से होता है कि पहले जो है यहां पर रेप्लिकेशन फॉर्क का जो पॉइंट है, जहां पर हेलिकेज एंजाइम यहां पर पहुंचा रहता है, वहीं से एक छोटा सा प्राइमर बनता है। दिस इज द प्राइमर। सिंथेसिस ऑलवेज 5 प्राइम टू 3 प्राइम होती है, चाहे प्राइमर की हो चाहे किसी स्ट्रैंड की हो। तो 5 टू 3 इसकी सिंथेसिस यहां हो गई, छोटा सा प्राइमर बनता है, और फिर इस प्राइमर के ऊपर जो है फिर एक डीएनए का टुकड़ा बनता है। तो ये डीएनए है, और फिर उसके बाद में ये ऐसे ऊपर चलता जाता है, मतलब यहां पर जो सिंथेसिस का डायरेक्शन है वो देखें हम लोग तो फॉर के नीचे की तरफ है, इस पॉइंट के नीचे की तरफ, और यहां पर जो सिंथेसिस का डायरेक्शन है वो अनवाइंडिंग के डायरेक्शन में ऊपर की तरफ है। तो पहले प्राइमर, फिर उसके बाद में डीएनए का टुकड़ा, फिर एक और प्राइमर, और फिर एक डीएनए टुकड़ा, और फिर उसके बाद में एक प्राइमर और अल्टरनेट डीएनए। एक्चुअली ये बनते जाते हैं और रिप्लेस होके जुड़ते जाते हैं, लेकिन हमने जो है वो फॉर्क ऊपर दिखा दिया है, तो इसके लिए हमको यहां पर इतने दिखाने पड़ रहे हैं। सो दीज फ्रेगमेंट्स, ये जो फ्रेगमेंट्स होते हैं, these fragments they were first time discovered by Reiji Okazaki, Japanese scientist था, उसने इसको identify किया था, तो उसके नाम पर इनका नाम है Okazaki fragments। so these are Okazaki fragment, और ये जो red color से दिखाया हुआ है ये primer है। next वही step है, फिर primer का replacement है by RNase H hydrolyzing enzyme। अब ये प्राइमर जो है ये रिप्लेस हो जाएंगे यहां पर, और प्राइमर की जगह पर फिर डीएनए आ जाएगा, डीएनए का टुकड़ा आ जाएगा।
तो ये इस तरह से ये प्राइमर रिप्लेस होकर के डीएनए आ गया। फिर लाइगेज क्या कर देगा, इनके बीच में जो गैप है ये गैप को सील कर देगा। तो अब यहाँ पे ओकेजन के फ्रेगमेंट्स नहीं हो रहे, अब जो है ये पूरा का पूरा एक स्ट्रैंड बन गया। तो ये ऐसा क्यों हुआ, यहाँ पर फ्रेगमेंट में सिंथेसिस क्यों हुई? दो रीजन है। एक रीजन तो ये है कि यहाँ पे सिंथेसिस जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में होना है, और दूसरा ये कि जो पॉलीमरेज एंजाइम होता है, ये पॉलीमरेज एंजाइम को प्री एग्जिस्टिंग 3 प्राइम OH ग्रुप चाहिए होता है। यानी 3 प्राइम OH ग्रुप जो है वहीं पर न्यू न्यूक्लियोटाइड अटैच होते हैं। सो टू प्रोवाइड प्री एग्जिस्टिंग 3 प्राइम OH ग्रुप, यहां पर मल्टीपल प्राइमर्स की जरूरत पड़ती है। डायरेक्शन जो है यहां इसका अपोजिट रहेगा, 3 दिस इज 5, ये वाला जो है यहां पर 5 है, यहां पर 3 प्राइम। तो ये सिंथेसिस है। अब ये आगे बढ़ता जाएगा और ये सिंथेसिस ऐसे होती जाएगी, ये आगे बढ़ जाएगा उसके साथ में, मतलब ये खुलेगा लूप, और लूप खुलने के बाद ये डायरेक्ट आगे बढ़ेगा, और जैसे ही लूप खुलेगा एक न्यू प्राइमर फिर एक डीएनए, ये ऐसा होता जाएगा। तो ये इस तरह से सिंथेसिस यहाँ होती है। अब जैसे ही ये पूरा आगे बढ़ जाता है आखिरी तक का, तो सिंथेसिस हो जाती है कंप्लीट। तो मैं ये ऊपर का पार्ट जो है इस पर रफ कर देता हूँ। ऐसा मान लेते हैं कि यहाँ तक का जो है अपना डीएनए मॉलिक्यूल कंप्लीट हो गया सिंथेसिस। तो ये जो दो न्यू स्ट्रैंड बन रही है यहाँ पर, एक ये वाली स्ट्रैंड बन रही है, ये इसको हम कहेंगे लैगिंग स्ट्रैंड, और ये वाली जो स्ट्रैंड बन रही है इसको कहेंगे लीडिंग स्ट्रैंड। तो लैगिंग और लीडिंग दोनों टेम्पलेट के ऊपर रिस्पेक्टिव स्ट्रैंड्स बन गए। नेक्स्ट उसके बाद क्या होगा, उसके बाद ये जो ब्लू कलर से हमने जो स्फीयर शो किया जिनको हमने नाम लिखा था सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन, ये इसको छोड़ देंगे, ये डिग्रेड हो जाएगी। और ये दोनों स्ट्रैंड्स एक दूसरे पर ओवरलैप हो जाएंगे। तो मैं इसको ओवरलैप करके यहां पर बता देता हूं, मतलब लैगिंग स्ट्रैंड लैगिंग टेम्पलेट के साथ और लीडिंग स्ट्रैंड लीडिंग टेम्पलेट के साथ में, तो ये दोनों एक दूसरे के ऊपर ट्विस्ट हो जाएंगे, हेलिक्स बना लेंगे। तो यहां पर जो हेलिक्स बना ना, और यहां तो यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि दो डीएनए के मॉलिक्यूल सिंथेसाइज हो गए एक डीएनए से। सो बोथ ऑफ दीज टू मॉलिक्यूल्स दे आर कॉल्ड एज डॉटर डीएनए मॉलिक्यूल आ गए। अब दोनों डॉटर डीएनए मॉलिक्यूल के अंदर हम लोग देखेंगे तो पेरेंटल डीएनए की एक एक स्ट्रैंड जो है वो कंजर्व हो गई है, मतलब कि ये वाली स्ट्रैंड यहाँ पर येलो कलर से दिखाया हुआ था ये यहाँ पर कंजर्व हो गई है और एक न्यूली सिंथेसाइज है। ये सपोज कर लो कि व्हाइट वाली न्यूली सिंथेसाइज हो गई, और ये यहाँ पर व्हाइट वाली दिखाई हुई थी स्ट्रैंड व्हाइट चौक से, तो इसके ऊपर न्यूली सिंथेसाइज सपोज कर लो येलो कलर वाली है। अब ये दोनों मॉलिक्यूल के अंदर एक जो है वो पेरेंटल डीएनए की स्ट्रैंड है और दूसरी न्यूली सिंथेसाइज है। तो हम ये बोल सकते हैं कि आउट ऑफ द टू स्ट्रैंड, मतलब दो स्ट्रैंड में से एक स्ट्रैंड इसके अंदर सेफ हो गई है और दूसरी स्ट्रैंड जो है वो इसके अंदर सेफ हो गई है। तो आउट ऑफ द टू वन स्ट्रैंड इज कंजर्व्ड इन दिस मॉलिक्यूल एंड अदर इज कंजर्व्ड इन द अदर मॉलिक्यूल। सो दिस मेथड और दिस मोड ऑफ रेप्लिकेशन इट इज कॉल्ड एज सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन। सेमी मतलब होता है हाफ, और कंजर्वेशन होना मतलब सेफ होना। तो दो में से एक इसमें सेफ हो गई है और दूसरी वाली इसके अंदर सेफ हो गई है। इस सेमी कंजर्वेटिव मोड ऑफ डीएनए रेप्लिकेशन को दो एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू अब तक का प्रूफ किया गया है। एक एक्सपेरिमेंट जो है उसको परफॉर्म किया गया था मिसलसन एंड स्टॉल के जरिए, और दूसरा जो एक्सपेरिमेंट है उसको टेलर एसोसिएट्स के जरिए, टेलर और उसके एसोसिएटेड साइंटिस्ट के थ्रू। तो इनके जो एक्सपेरिमेंट है मिसलसन एंड स्टॉल एक्सपेरिमेंट और टेलर एट ऑल का जो एक्सपेरिमेंट है वो हम लोग प्रोजेक्टर पर देखते हैं।
तो यहाँ पर डायग्रामेटिकली हम लोग देख सकते हैं, ये जो एक्सपेरिमेंट है इट वॉज परफॉर्म बाय मिसेलसन एंड स्टॉल। तो मिसेलसन एंड स्टॉल एक्सपेरिमेंट है, ये जो एक्सपेरिमेंट है ये क्यों परफॉर्म किया गया था, ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया था ये प्रूव करने के लिए कि जो डीएनए रेप्लिकेशन होता है ये सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन होता है। अभी सेमी कंजर्वेटिव की मीनिंग हमने देखा वहां पर कि सेमी कंजर्वेटिव मोड के अंदर ऐसा होता है कि एक डीएनए की जो स्ट्रैंड होती है पेरेंटल डीएनए की, वो एक मॉलिक्यूल के अंदर कंजर्व हो जाती है और दूसरी जो स्ट्रैंड होती है वो दूसरे मॉलिक्यूल के अंदर कंजर्व होती है। तो यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ये जो डीएनए डबल हेलिक्स दिखाया हुआ है, तो इन लोगों ने क्या किया था, मिसेलसन एंड स्टॉल ने ई कोलाई का डीएनए उसके ऊपर ई कोलाई के सेल के अंदर एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया, तो इसको ग्रो किया ई कोलाई के डीएनए को, ई कोलाई के सेल को ग्रो किया कल्चर में, और उस कल्चर में इन लोगों ने लिया था NH4Cl एज अ सोर्स ऑफ नाइट्रोजन, और जो NH4Cl का नाइट्रोजन था वो 15 यानी N15 वाला था, ये हैवी नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन का हैवी आइसोटोप है। रिमेंबर दिस इज नॉट द रेडियो एक्टिव आइसोटोप, ये रेडियो एक्टिव आइसोटोप नहीं है, ये बस हैवी आइसोटोप है N15 वाला, तो उसको ग्रो किया, तो दोनों स्ट्रैंड जो है यहां पर N15 वाली हो गई है, जो डार्क रेड कलर है ये यहां पर रिप्रेजेंट कर रहा है N15 को। फिर उसके बाद में उसको इन लोगों ने ट्रांसफर किया N14 वाले मीडियम पे, मतलब NH4Cl और जिसके अंदर नाइट्रोजन जो है वो 14 वाला नॉर्मल नाइट्रोजन है उस पे ट्रांसफर किया 20 मिनट यानी एक जनरेशन, तो जनरेशन 1 तक उसको ग्रो किया। और यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि इसको सेंट्रीफ्यूज करके भी दिखाया हुआ है, तो इसको जो सेंट्रीफ्यूज किया जाता है उसका जो मेथड है इट इज कॉल्ड डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन, और सेंट्रीफ्यूज करने में जो लिक्विड यूज करते हैं डेंसिटी ग्रेडियंट के लिए वो होता है सीजियम क्लोराइड CsCl। तो जो मेथड है सेपरेशन का वो है सीजियम क्लोराइड डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड। तो यहां पर जब इसको प्रेसिपिटेट किए डेंसिटी ग्रेडियंट से तो यहां एक बैंड दिख रहा है, ये बैंड जो है यहां पर डीएनए के दोनों जो हेलिक्स है वो N15 वाले हैं, मतलब हैवी नाइट्रोजन रखने वाले हैं। फिर जब 20 मिनट तक का उसको N14 में ग्रो किया, मतलब एक जनरेशन तक का N14 में ट्रांसफर किया और ग्रो किया, और फिर 20 मिनट के बाद में से सैंपल लेकर के उसको डेंसिटी ग्रेडियंट में सेंट्रीफ्यूज किया, तो यहां हम लोग देख सकते हैं ये हाइब्रिड डीएनए मिल रहा है और थोड़ा इसके ऊपर मिल रहा है, ये वाला हैवी है तो टेस्ट ट्यूब के बॉटम में जा रहा है और ये वाला थोड़ा उससे लाइट है तो थोड़ा ऊपर आ रहा है। यहां ऊपर डीएनए डबल हेलिक्स भी देख सकते हैं, एक व्हाइट कलर से दिखाया हुआ और एक रेड से, तो व्हाइट वाला जो है वो लाइट है और रेड वाला जो है ये हैवी है, हैवी मतलब N15 और लाइट मतलब N14 डीएनए। तो यहां पर देखेंगे तो ये दोनों की दोनों जो डीएनए मॉलिक्यूल है ये दोनों क्या है, हाइब्रिड है। फिर 40 मिनट तक ग्रो किया उसको, मतलब नेक्स्ट एक जनरेशन और, तो जनरेशन 2 में सेम N14 पे ही उसको ग्रो किया, तो देखा फिर बाद में सेंट्रीफ्यूगेशन किया तो चार कॉपी में से मतलब चार मॉलिक्यूल में से दो जो है वो लाइट दिख रहे हैं, देखो यहाँ पे N14 ये लाइट है और ये जो बीच के दोनों है ये हाइब्रिड है, तो यहां पर मिल रहा है। अब अगर इसको हम लोग और फर्दर ग्रो करेंगे तो हमको ऐसे ही जो है वो इसी के मल्टीपल्स मिलते जाएंगे। तो ये जो एक्सपेरिमेंट था ये प्रूफ करता है कि डीएनए का जो रेप्लिकेशन होता है ये सेमी कंजर्वेटिव होता है, मतलब ये कि जब भी न्यू डीएनए या डॉटर डीएनए मॉलिक्यूल फॉर्म होता है तो उसके अंदर एक स्ट्रैंड जो है पेरेंटल डीएनए की होती है और दूसरी स्ट्रैंड जो होती है ये न्यूली सिंथेसाइज होती है। इसी टाइप का एक एक्सपेरिमेंट जो है वो परफॉर्म किया गया था टेलर इटॉल के जरिए, मतलब साइंटिस्ट था टेलर नाम का, उन लोगों ने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था, और इन लोगों ने जो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था वो एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस रेडियो एक्टिव थाइमिडीन को लेकर के किया था, और इन्होंने जो है उसको रेडियो एक्टिव थाइमिडीन से लेबल किया था विसिया फेबा। विसिया फेबा एक तरह के बीन्स होते हैं, तो विसिया फेबा बीन या फेबा बीन बीन को बोलते हैं, उसके क्रोमोसोम को इन लोगों ने लेबल किया था यहाँ पर, सो दिस इज लेबल्ड विथ H3 थाइमिडीन लिखा हुआ है यहाँ पर, तो ये H3 थाइमिडीन से इसको लेबल किया और फिर उसके बाद में उसको डिवाइड होने दिया सेल को। जब सेल डिवाइड होता है तो डीएनए रेप्लिकेट होता है, यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, तो यहाँ पर देखो फर्स्ट जनरेशन में जो एक क्रोमेटिड है यहाँ पर,
ये पूरा ये लेबल्ड है और दूसरा वाला जो है वो अनलेबल्ड है, क्योंकि जिस कल्चर में इनको नेक्स्ट जो ग्रो किया था वो H3 थायमिडिन वाला कल्चर नहीं था, नॉर्मल था, नॉर्मल थायमिन वाला था। तो एक क्रोमेटिड जो है वो लेबल्ड है, दूसरा अनलेबल्ड है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पर सेकेंड जनरेशन में हम लोग देख सकते हैं सेम रिजल्ट मिल रहा है जैसा मिसलसन स्टॉल का रिजल्ट था। तो यहाँ पर जो है वो दो हाइब्रिड देखने को मिल रहे हैं और बीच के जो है वो दो अनलेबल्ड देखने को मिल रहे हैं। तो ये दोनों एक्सपेरिमेंट से ये प्रूव किया गया कि जो डीएनए रेप्लिकेशन होता है वो होता है सेमी कंजर्वेटिव। तो सेमी कंजर्वेटिव डीएनए रेप्लिकेशन और उसके जो एंजाइम मशीनरीज थे वो हमने वहां पर देख लिया है। एक क्वेश्चन दिया हुआ है आपके एनसीईआरटी के पेज नंबर 106 पर कि इफ ई कोलाय वाज अलाउड टू ग्रो फॉर 80 मिनट देन व्हाट वुड बी द प्रोपोर्शन ऑफ लाइट एंड हाइब्रिड डेंसिटीज ऑफ डीएनए मॉलिक्यूल। तो इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करिए, मिसलसन स्टॉल के बेसिस पर ही ये क्वेश्चन है। आपको इसका आंसर जो है वो मिसलसन स्टॉल का एक्सपेरिमेंट पढ़ने के बाद में आसानी से मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आज का लेक्चर हम लोग जो है वो कंक्लूड करते हैं। नेक्स्ट टाइम हम लोग जो है प्रोटीन सिंथेसिस के टॉपिक से स्टार्ट करेंगे।